तो ये मोटर जो है फ़ैन रिपेयर होने के लिए आया हुआ है, देख ही सकते हैं। तो ये फ़ैन में जो है एक प्रॉब्लम आ गया है, ये स्पैंडल जो है इसमें खड़खड़ करके जैसी आवाज़ आ रही है, ये जो है चलते चलते जो खड़खड़ करने लगता है, देख ही सकते हैं। पूरा तरह जो है स्पैंडल, यहाँ पे स्पैंडल जो है कट चुका है, तो इसको जो है स्पैंडल को चेंज करना होगा। ये देख सकते हैं, अभी भी इस पर घुमाने पे भी जो है खड़खड़ का आवाज़ कर रहा है, फंस भी रहा है, देख ही सकते हैं। और ये पूरा ढीला पड़ रहा है, देख ही सकते हैं, ये जो है ढीला हो रहा है। तो इसको हमको चेंज करना होगा ये स्पैंडल को। चलिए पहले इसको ओपन कर लेते हैं। ये यहाँ से इस तरह से इसको खोल रखे हैं। खोलने के बाद यहाँ पे देख ही सकते हैं, सभी को पहले खोल लेते हैं। तो एक बार इसको हम चला के भी दिखा रहे हैं, इसमें जो है खड़खड़ का आवाज़ आता है। चलिए चला के स्टार्ट करके दिखाते हैं। ये देखिए, कभी घूमता है या कभी नहीं घूमता है, खड़खड़ का आवाज़ आता है इसमें। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, जाम हो जाता है, लाइन देने पे भी नहीं घूम रहा है, ठीक है। और ये जो है खड़खड़ का आवाज़ आता है घूमते घूमते, ठीक है। तो पहले इसको ओपन कर लेते हैं। ये देखिए, इसको ओपन ही कर लिए हैं। अब इसमें देखना होगा सॉफ्ट कहाँ पे कटा हुआ है। ये देखिए, आराम से ये निकल गया, सॉफ्ट तो इसका कट गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्पैंडल जो है पूरा तरह से कट गया है, यहाँ पे जो है गड्ढा हो गया है, यहाँ पे भी जो है गड्ढा हो गया, और यहाँ पे भी जो है कट चुका है, देख ही सकते हैं कट चुका है। तो स्पैंडल को चेंज करना होगा। स्पैंडल को चेंज करने के लिए पहले इसको, ये स्पैंडल को निकालना होता है। तो ये स्पैंडल को कैसे निकालेंगे, पाइप की मदद से ये स्पैंडल को निकाल लेंगे, आसानी से ये स्पैंडल जो है निकल जाएगा। चलिए एक पाइप रख लेते हैं, देख ही सकते हैं ये पाइप रहा, ये भी पाइप की मदद से स्पैंडल जो है निकल जाएगा। तो इस तरह से इस पर जो है रख के मारना होगा। देखिए किस तरह से ये स्पैंडल जो है निकलेगा। यहाँ पे देखिए सपोर्ट लगा लेते हैं। सपोर्ट लगाने के बाद इसको जो है इस तरह से इसको ठोकते हैं, ये स्पैंडल जो है निकल जाएगा। यहाँ देखिए, ये आराम से निकल जाएगा। तो यहाँ पे देख ही सकते हैं, ज़मीन पे इसको जो है ठोक रहे हैं। वहाँ पे जो है टेबल था, टेबल पे जो है टेबल कमज़ोर था, तो यही कारण से ज़मीन पे इसको ठोक रहे हैं। देख ही सकते हैं, आराम से ये जो है अब निकल जाएगा। देख ही सकते हैं धीरे धीरे जो है निकल रहा है। ये देखिए, आराम से ये जो है निकल रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, स्पैंडल जो है ठोकने पे इस तरह से जो है बाहर निकल गया। अब इसमें जो है नया स्पैंडल लगाएंगे। चलिए नया स्पैंडल भी दिखा रहे हैं आप लोग को। नया स्पैंडल देख ही सकते हैं, पूरा एक नंबर सॉफ्ट है ये। अब इसको जो है फिटिंग करेंगे। जिस तरह से खोले थे उसी तरह से पहले इसको फिटिंग कर लेते हैं। चलिए इसको जो है इस तरह से ठोकना होगा पाइप पे, और ये जो है फिटिंग हो जाएगा आराम से। चलिए पहले इसको ठोक लेते हैं। तो ये देखिए न्यू सॉफ्ट जो है इस पर चढ़ा लिए हैं। अब इसको जो है फिटिंग करते हैं, और इसका जो है बूश भी चेंज करना होगा। दोनों बूश देख ही सकते हैं, चेंज कर लेते हैं दोनों बूश को। चलिए इस तरह से इसको फिटिंग कर लेते हैं, देख ही सकते हैं। ये देखिए, ये भी बूश को चेंज कर लेना चाहिए। जब लगाते हैं तो सभी चीज़ जो है न्यू लगा दीजिए, कोई तरह का फिर दिक्कत ही नहीं होगा। तो देख सकते हैं आप इसको जो है फिटिंग कर रहे हैं। देखिए पहले ये ढक्कन को, पीछे वाला जो है इसको पहले फिटिंग कर लेते हैं। देख सकते हैं किस तरह से जो है फिटिंग किया जाता है। इसको पहले इस तरह से लगा लेते हैं।
इस तरह से आर्नेचर जो है इसमें लगाना होगा। ये देखिए आर्नेचर भी जो है इसमें आराम से बैठ गया। देखिए पूरा तरह से बिल्कुल जो है फ्री है, देख सकते हैं। अब इसको जो है आगे वाला ढक्कन इसको फिटिंग कर लेते हैं। ये देखिए ये ढक्कन को जो है इसमें पहले नट को कस लेते हैं। ये देखिए इसको इस तरह से फिटिंग कर लेते हैं। चलिए अब सभी नट को जो है स्क्रू को टाइट करते हैं। ये देख ही सकते हैं। और यहाँ पे नट लगाना होगा सभी में। तो देख ही सकते हैं इसको जो है फिटिंग कर लिए हैं। देखिए ये जो है स्पैंडल पूरा तरह से फ्री है, बिल्कुल फ्री है। अब इसमें लाइन देते हैं, एक बार इसको चेक करवा देते हैं लाइन दे करके। ये देखिए बड़ी एकदम ठीक है, कोई तरह का इसमें देखिए देख सकते घूम रहा है ये, ठीक है, आवाज़ भी नहीं कर रहा है। इस तरह से इसको जो है फिटिंग कर सकते हैं। तो यहीं पे वीडियो को समाप्त कर देते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी तरह का दिक्कत होगा तो कमेंट कर दीजिएगा। और इतना मेहनत से हम वीडियो को बनाते हैं और मेरा जो वीडियो होता है ओरिजिनल वीडियो होता है, ठीक है। तो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में।